गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मैं सर प्रोफेसर नवीद अख्तर मिर्ज़ा फ्रॉम मौलाना मुख्तार अहमद नदवी टेक्निकल कैंपस। यस्टरडे वी हैव स्टार्टेड आवर यूनिट नंबर टू, दैट इज डिफरेंट रिसोर्सेस ऑफ एनर्जी। इन दैट वी विल सी लैंड रिसोर्सेस, फॉरेस्ट रिसोर्सेस, वाटर रिसोर्सेस, minerals resources, food resources, energy resources, etc. In this lecture we already started and we have seen the land resources and food resources yesterday, that is soil resources, and also we have seen the depletion and causes and measures for the soil resources. Today we will see for another resources, their depletion and causes and solution also. So before starting the depletion of water resources, we will once again see the one another presentation. The natural resources are naturally occurring substances that are considered valuable in their relative natural form. जैसे कि natural resources में हमारे पास water है, minerals deposit है, forest है, और लैंड है, सॉइल है, फूड रिसोर्सेस है, दे आर यूजफुल एंड नेसेसरी फॉर द लिविंग थिंग्स और यू मे से दैट फॉर द ह्यूमन बीइंग्स। एंड ऑन द बेसिस ऑफ ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक, द नेचुरल रिसोर्सेस आर क्लासिफाइड इनटू टू बायोटिक रिसोर्स दैट आर occur in the biosphere. Biosphere means the three cycle we have seen earlier, that is the hydrosphere, lithosphere and this, you can see it's stratosphere. So all these three layers means lithosphere, hydrosphere and the atmosphere, they three combinedly are called as biosphere. They combinedly called as the biosphere. Atmosphere, lithosphere and hydrosphere, they combinedly called as the biosphere. So this is our biosphere system. We have seen earlier all these things. Then so organic product, that is the biotic product, occur into the nature, they are classified as a biotic natural resources. Abiotic natural resources mean the inorganic substance available or resources available that are non-living things are the example of your abiotic system. Abiotic resources include non-living things. Examples include land, water, air and ores, that is the mines such as gold, iron, copper, silver, etc. Coal also we are getting from the ores or from the mines. It will also come in the abiotic system. Considering their stages of development, that is the potential resource are those that exist in a region and may be used in the future. For example, petroleum you are getting from the mines may existing in many part of India having sedimentary rocks, but until the time it is actually drilled out and put into use, it remains a potential resource. Actual resources are those that have been surveyed
their quantity and quality determined and are being used in present time. For example, wood from forest. Similarly, renewable and non-renewable energies. Renewable energy sources, you may say that water, sunlight, Adar Shah, Fahad Malik, please join on time, you are disturbing the class. I will not let you come in next time. Within the 5 minutes of sharing of the link for the lecture, all the students should be joined. Similarly, the non-renewable means wood, fossil minerals, petroleum, diesel, etc. They are, once they are used, you cannot reuse it. They are not renewable energies. And some are the cyclic energies such as water. Water may be reused many times. That's why it is also called as the energy resources. And on the basis of utility, feed resources such as fruits, vegetables, pulses, etc. Energy resources, sunlight, air and water, etc. Forest resources are the most important resource of our globe. So we are already started this one by one, and we have seen the resource of soil yesterday. Now today we will see about the resources of your water. So water almost exists in large quantity. But the usable water in 7 continents they are very less. The water is the most important resource to sustain the life, but unfortunately, it is the most misused one. We require water for our all domestic and industrial needs. Domestic needs such as cooking, cleaning, bathing, ड्रिंकिंग एंड गार्डनिंग. तो हम जब नेचर और कुदरती रिसोर्सेस की बात करते हैं या एनर्जी की बात करते हैं, तो ये हमको नेचर से, ज़मीन जिसको हम सॉइल बोलते हैं उस पर हम फार्मिंग करते हैं. वाटर हम डिफरेंट पर्पज़ के लिए, पानी जो है हम बहुत अलग अलग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं. दैट इज़ ऑल्सो द रिसोर्स एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द ह्यूमन बींग. ह्यूमन बींग, लिविंग थिंग, उनकी ज़िंदगी के लिए पानी जो है बहुत अहमियत का हामिल है. तो वी कैन नॉट सस्टेन इंडस्ट्रियल ग्रोथ विदाउट वाटर. चाहे वो इंडस्ट्री, कोई भी इंडस्ट्री हो, उसमें वाटर नेसेसरी लगता है. और चाहे हमारा डोमेस्टिक, हम चाहे ड्रिंकिंग के लिए बोले, चाहे कुकिंग के लिए बोले, या गार्डनिंग के लिए, हमको पानी की ज़रूरत पड़ती है. तो पानी जो है, वाटर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट रिसोर्स. द डिप्लेशन ऑफ वाटर लेवल इन नेचुरल एक्वीफर्स, ज़मीन के अंदर चैनल्स होते हैं और वो चैनल्स के अंदर पानी होता है, एंड दे आर कॉल्ड एज द एक्वीफर्स. एंड पोल्यूशन ऑफ अंडरग्राउंड एंड सरफेस वाटर इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम एंड वी आर फेसिंग. डिप्लीशन ऑफ वाटर रिसोर्स इज अ ग्लोबल प्रॉब्लम. डिप्लीशन मीन्स, यानी कमी, पानी की जो कमी और जो किल्लत हम डिफरेंट रीजन में महसूस कर रहे हैं. कहीं पर ड्रॉट है, खुश्क साली है, कहीं पर हम लोग देखते हैं कि पानी को कॉन्टामिनेट किया जा रहा है. फॉर एग्ज़ाम्पल, हमारे यहाँ पर भी आप लीजिए कि हमारा जो इंडस्ट्री है, साइजिंग्स है, जो है उसके अंदर कॉस्टिक सोडा और ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं कि जो, जिससे जो वाटर, अगर हम जो कॉन्टामिनेट होता है, और हम इसी तरह ओपन चैनल में छोड़ देते हैं, और वो हमारे वाटर बॉडीज़ को, चाहे वो वेल हो, चाहे वो रिवर हो, चाहे वो लेक हो, चाहे वो पॉन्ड हो, उसको क्या करते हैं, कॉन्टामिनेट करते हैं. तो
इस तरह भी इससे भी हम पानी जो हमको इस्तेमाल का है वो डिप्लीट हो रहा है, यानी डिप्लेशन ऑफ वाटर इज। और यही कॉन्टमिनेशन अगर हम ट्रीट कर कर ज़मीन के अंदर ऐसे ही छोड़ देंगे तो ज़मीन के अंदर जो पानी है जिसको हम ग्राउंड वाटर बोलते हैं तो उसको भी कॉन्टमिनेट करता है। तो डैट्स वाई इट इज सेड टू बी अ डिप्लेशन ऑफ वाटर लेवल एंड इस। इसके कॉजेस क्या हैं हम लोग वन बाय वन देखेंगे। मिस यूज ऑफ वाटर रिसोर्सेज एट इंडिविजुअल एंड वेरियस अदर लेवल इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम। मिस यूज मीन्स ओवर यूज, अननेसेसरी पानी को गिराना, या वेस्ट और बाय प्रोडक्ट्स फ्रॉम इंडस्ट्रीज आर पोल्यूटिंग नॉट ओनली सरफेस वाटर बट अंडरग्राउंड एज वेल। या फिर पानी को इस्तेमाल करके उसके अंदर जो कॉन्टेमिनेशन है, केमिकल्स है, उसको विथाउट ट्रीट करके अगर हम ज़मीन के अंदर छोड़ देते हैं तो सरफेस वाटर और ग्राउंड वाटर, सरफेस वाटर मीन्स आपका रिवर जो है, पॉन्ड है, और अंडरग्राउंड वाटर जो ज़मीन के अंदर जो एक्वीफर्स में वाटर है उसको कॉन्टेमिनेट करता है। ये पहला कॉज। इसी तरह डिस्पोजल ऑफ म्यूनसिपल वेस्ट इन रिवर्स एंड नियर बाय पॉन्ड्स, यानी जो हमारा वेस्टेज है जो घरों से निकलता है और उसको हम रिवर्स में और पॉन्ड्स में डंप करते हैं तो हम लोग जो अच्छा पानी है उसको ख़राब कर रहे हैं। इसी तरह एसिमिलेशन ऑफ एग्रीकल्चर वेस्ट, जैसे कि एग्रीकल्चर आउटपुट के लिए हम बहुत सी दवाइयाँ डालते हैं और बहुत से खाद हम इस फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करते हैं, और फिर हम प्लांट्स को वाटरिंग करते हैं तो ये पेस्टिसाइड्स, ये फर्टिलाइजर्स, ये पानी के ज़रिए कॉन्टेमिनेट होकर हमारे सरफेस वाटर, रिवर बॉडीज़ या पॉन्ड्स में मिक्स हो जाते हैं। तो जो खाद्य फर्टिलाइज़र हम इस्तेमाल करते हैं और जो पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड, हम जो कीड़े मकोड़े हमारे क्रॉप को या फसलों को खा जाते हैं उनको मारने के लिए हम जो दवाई इस्तेमाल करते हैं पेस्टिसाइड, दे आर हार्मफुल, और वो पानी के अंदर कॉन्टेमिनेट होते हैं और उससे बहुत से इल इफेक्ट हमारे पानी के अंदर होते हैं और बहुत सी बीमारियां भी उससे फैलती हैं। ड्रॉट एंड चेंजेस इन रूटीन वेदर पैटर्न। अब यहाँ देखेंगे कि पानी की बात हम कर रहे हैं लेकिन बारिश ऐसी जगह पर होती है जहाँ पर आपका क्लाइमेटिक कंडीशन, जहाँ पर ट्रीज ज़्यादा हों, माउंटेन्स हों, लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि हम ट्रीज़ को काट देते हैं, डिफॉरेस्टेशन होते हैं, तो वाटर भी हमको वेदर कंडीशंस जो है, जो पैटर्न है वो चेंज हो रहा है। आप देखते हैं गर्मी का वक्त आने से पहले गर्मी शुरू हो जाती है, कभी भी बारिश हो जाना, यानी ये क्या है, रूटीन वेदर जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है, उसकी वजह से होता है। नाउ विल सी द इफेक्ट ऑफ वाटर डिप्लेशन। पानी की जो किल्लत है, जो कमी है, उससे क्या इफेक्ट हो रहा है। एज वाटर रिसोर्सेज आर डिप्लेटेड द इशू बिकम्स मोर इंटेंसली पॉलिटिकल एंड जनरल पब्लिक सर्विस। फॉर एग्जाम्पल फाइट बिटवीन दिल्ली एंड हरियाणा ड्यूरिंग इस समर लीव इज दिल्ली लिविंग विथ वाटर सप्लाई कट। यानी पानी की कमी की वजह से हमारे स्टेट के अंदर झगड़े होते हैं, पानी की कमी की वजह से हमारे म्यूनसिपलिटी जो है एक दिन की बजाय डेली पानी देने की बजाय हमको 2 दिन में, 3 दिन में देती है। सड़कों पर भी लड़ाइयाँ आप घरों में देखते होंगे पानी की वजह से, बिकॉज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द लिविंग थिंग्स और ह्यूमन बींग। तो उसकी किल्लत जो है वो लड़ाई का और वार का सबब बनती है। ड्यूरिंग समर एंड ड्रॉट लॉस ऑफ लाइफ टू अफेक्ट द लोकल इकोनॉमी। गर्मियों में अगर ड्रॉट है, खुश्कसाली है, पानी कम है, तो इसकी वजह से जो हमारे चरिंद परिंद जानवर हैं या इनको कमी की वजह से वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठते हैं। और हम देखते हैं कि हमारे यहाँ पर भी जो जंगलात में अगर पानी कम होता है तो जो एनिमल्स है वो पानी की तरफ, वाटर बॉडीज़ की तरफ जाते हैं। इसी तरह अगर पानी की किल्लत हो तो हमारे जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है
जो फसलें जो आउटपुट हमको चाहिए वो हमको नहीं मिलता, ये भी पानी की किल्लत की वजह से होता है। यानी खेती बाड़ी करने के लिए पानी बहुत असल ज़रूरी है, और पानी नहीं होने की वजह से हम प्रॉपर खेती बाड़ी जितने एरिए में कल्टीवेशन करना है, जितने एरिए में एग्रीकल्चर करना है वो हम पूरा करने नहीं पाते, जिसकी वजह से प्रोडक्शन हमारा कम मिलता है, तो पानी की किल्लत का ये भी सबब है। एक सर्वे किया गया है यूनाइटेड नेशन फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, डेट इज़ FAO, के 1.2 बिलियन पीपल ऑलमोस्ट 20% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन आर एक्सपीरियंसिंग वाटर स्कैर्सिटी। यानी 1.2 बिलियन पीपल ऑफ वर्ल्ड दे आर नॉट गेटिंग वाटर इन ईयर, या उसकी किल्लत उनको महसूस होती है। एंड और एक सर्वे में ये बात सामने आई कि मोर, ये तो 1.2 बिलियन है, अनदर 500 मिलियन कम्स डेंजरसली क्लोज टू थ्रीसोल्ड, यानी उनको भी पानी की किल्लत महसूस होती है। ऑल कंटिनेंट आर अफेक्टेड बाय वाटर शॉर्टेज और सप्लाई प्रॉब्लम ऑफ सम सॉर्ट, फॉर एग्जांपल वेस्ट एशियन कॉन्फ्लिक्ट डिप्रेसेस। तो हम देखते हैं कि हमारे जो खलीजी ममालिक है वहाँ पर भी पानी की किल्लत है, टैंकर से पानी एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाए जाते हैं, और उसकी वजह से वो एग्रीकल्चर भी करने नहीं पाते, और फूड के जो रिसोर्सेस है उसकी कमी होती है, इसलिए दूसरे रीजन से हम उनको फूड हम पहुंचाते हैं। अब पानी की किल्लत के हम लोग ने इफ़ेक्ट देखें, उसके कॉजेज़ देखें, उसको किस तरह हम कम कर सकते हैं। तो वाटर इश्यूज़ में भी रिजॉल्व और कंट्रोल्ड बाय कंजर्वेशन, कंजर्वेशन यानी उसको बचाना, रिप्लेसमेंट एंड बाय फाइंडिंग न्यू रिसोर्सेज। तो पानी का नया रिसोर्स हम हासिल करें, या पानी को हम इस्तेमाल हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम करें, या फिर उसको रिसाइकल या रीयूज़ करें। इस तरह हम मेजर्स लेके पानी की किल्लत को कम कर सकते हैं। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग इसका सबसे अच्छा एक हल हम लोग ने निकाला है कि जो हमारे रेन वाटर है हम उसको हमारा ग्राउंड वाटर टेबल रिचार्ज करने के लिए यूज़ करें। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग मीन्स यानी हमारे घरों में हमारे छत से जो पानी निकलता है, या हमारे एरिया में जो पानी हमारे है उसको हम कैनल के ज़रिए, पाइपलाइन के ज़रिए हम वेल्स में उसको डालें, ताकि हमारा वेल का लेवल है वो बढ़ जाए, हमारा ग्राउंड वाटर लेवल बढ़ जाए, ना कि हम रेन वाटर रेन आए और इस तरह रेन वाटर जो है वो फ्लो हो जाए और दूसरे रीजन में कहीं भी चला जाए, रिवर से फिर लेक्स में और दरियाओं में और समुंदर में बह जाए। उसका ये एक हल निकाला गया है कि हम हमारे घर में बोरवेल या कुआं खोदें, और उसके अंदर हम ये जो रेन वाटर है कलेक्ट करके उसके अंदर हम डालें, ताकि हमारा ग्राउंड वाटर टेबल और जो हमारा वेल है उसका लेवल वो बढ़ जाए। तो ये कॉमन प्रैक्टिस है, हर म्यूनसिपल्टी जब घर बनाते हैं तो उनको कंपलसरी किया हुआ है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग करना है, अदरवाइज यू विल नॉट गेट द कंप्लीशन सर्टिफिकेट फॉर द रेसिडेंस। इसी तरह सिग्निफिकेंट कंजर्वेशन ऑफ वाटर कैन बी अचीव्ड थ्रू यूज ऑफ मोर इफेक्टिव इरीगेशन स्ट्रेटजी सच एज ड्रिप इरीगेशन। जैसे पानी हम इरीगेशन में यूज़ करते हैं, जनरली क्या करते हैं हमारे यहाँ किसान के पानी को चैनल के जरिए बहुत बल्क क्वांटिटी में रन ऑफ करते हैं, जो कि फ्लो होता है, और बहुत कम जो पानी है वो सॉइल में एब्सॉर्ब होता है एग्रीकल्चर के लिए, बाकी पानी बह जाता है, तो इससे हमारे लॉस ज़्यादा होते हैं। तो
ऐसी टेक्निक हम इस्तेमाल करें जैसे कि ड्रिप इरिगेशन, लास्ट लेक्चर में आपने को बताया, आप लोगों को मैंने बताया था कि क्या है स्प्रिंकलर सिस्टम क्या है, तो उससे पानी ड्रॉप बाय ड्रॉप ज़मीन पर गिरता है और ज़मीन जो है वो पानी वो अपने अंदर सोख लेती है या एब्जॉर्ब कर लेती है, और उससे हमारे प्लांट के जो रूट है उनको वाटर चाहिए और वो वाटर रूट से कलेक्ट होकर इट इज़ ट्रांसफर टू द ट्रीज। तो इस तरह हम पानी को बचा सकते हैं एग्रीकल्चर यूज़ में ड्रिप मेथड या स्प्रिंकलर मेथड से। अगर हम पानी का ड्रिप में टेक्निक इज़ वेरी यूजफुल बिकॉज जहाँ पर हमको पानी पे जड़ों की ज़रूरत है वहाँ पर ही पानी हम दे सकते हैं और अदर सिस्टम में लॉसेस आपके ज़्यादा हैं। इसी तरह न्यू सोर्सेस में इंक्लूड डिसैलिनेशन ऑफ ओल्ड पॉन्ड्स एंड वेल्स, दो दिस ऑप्शन इज़ वेरी एक्सपेंसिव एंड इम्प्रैक्टिकल फॉर डेली। डिसैलिनेशन, सैलिनेशन मीनिंग यानी पानी के अंदर नमक बहुत ज़्यादा है, जनरली जो हमारे वाटर बॉडीज़ है जो सी के करीब होते हैं उसमें सलाइन वाटर होता है, उसका ट्रीटमेंट करके यूजेबल बनाना, पानी को सॉफ्टनिंग करना, सॉफ्ट करना, ये दिस इज़ द टेक्निक वेयर वी कैन रिसाइकल और यूज द वाटर एंड देयर इज डिसैलिनेशन रिक्वायर्ड मेनी एक्सपेंसेस। इसी तरह हमारा जो थर्ड रिसोर्स है दैट इज़ मिनरल रिसोर्सेज, जैसे कि मेटल्स है, आयरन है, कोल है, ये हम माइंस के ज़रिए, माइन ओर्स के ज़रिए हम निकालते हैं और हमारे डिफरेंट इस्तेमाल में हम लाते हैं। इनका भी डिप्लेशन हो रहा है, इनकी भी किल्लत हो रही है मिनरल सोर्सेस की, जो मादनियात है ज़मीन के अंदर, चाहे वो अबरक हो, चाहे कॉपर हो, चाहे कोल हो, कंटिन्यूस माइनिंग की वजह से ये रिसोर्सेज क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, चाहे वो पेट्रोलियम हो, ये डिप्लीट हो रहे हैं मिनरल्स। क्यों हो रहे हैं? क्योंकि कंटिन्यूस ओवर माइनिंग की वजह से ये डिप्लीट हो रहे हैं। बिकॉज द जीडीपी ग्रोथ ऑफ कंट्रीज इज ऑल्सो डिपेंड ऑन दिस, वैल्यू ऑफ दिस मिनरल इज इंक्रीजिंग बिकॉज ऑफ लार्ज डिमांड बट सप्लाई इज डिक्रीजिंग, दिस हैज़ रिजल्टेड इन मोर इफर्ट टू ड्रील एंड सर्च अदर टेरेटरीज। तो कंटिन्यूस हम सर्च करते रहते हैं डिफरेंट मिनरल रिसोर्सेज के और फिर उसको इस्तेमाल करते हैं हम डे टू डे लाइफ में, और डिमांड बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा है, तो इसकी वजह से हम ज़्यादा से ज़्यादा माइनिंग करते हैं और वो हमारे जो माइनिंग रिसोर्सेज उसको भी हम कम कर रहे हैं। आई सी द कॉजेस ऑफ द मिनरल डिफ्लेशन, तो लार्ज स्केल एक्सप्लॉयटेशन ऑफ मिनरल्स बिगन इन द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन अराउंड 1716 इन इंग्लैंड एंड हैज ग्रोन रैपिडली ओवर एजेस। टुडेज इकोनॉमी इज लार्जली बेस्ड ऑन द फॉसिल फ्यूल, डेफिनेटली द कोल वी आर यूजिंग फॉर द थर्मल पावर प्लांट टू जनरेट द इलेक्ट्रिसिटी, पेट्रोलियम एंड डीजल वी आर यूजिंग अवर ट्रांसपोर्ट सिस्टम एंड मैनी अदर सिस्टम, मिनरल्स ऑयल्स एंड गैसेस, नेचुरल गैसेस वी आर कलेक्टिंग एंड यूजिंग फॉर द कुकिंग पर्पज एंड मैनी अदर पर्पजेस वी आर यूजिंग। तो ये कंटिन्यूस इस्तेमाल की वजह से इसका डिप्लेशन हो रहा है। तो लॉट्स ऑफ बिल्डिंग मटेरियल्स आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम द माइंस, जैसे कि हम कैल्सिनेटिक के लिए हमारे सीमेंट बनाने के लिए रिसोर्सेज यूज़ करते हैं, स्टोन में मार्बल है, ग्रेनाइट है, बासाल्ट स्टोन है, ये हम हमारे एग्रीगेट और सैंड के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो मेनी सर्च माइनिंग आर डन टू सपोर्ट 8-9% ऑफ जीडीपी ग्रोथ। माइनिंग सेक्टर हैज़ टू डू वेल, इट पुट एक्स्ट्रा एफर्ट फॉर मिनरल्स। तो इस तरह हम डिप्लेशन में जा रहे हैं, your uses and these are the causes of depletion of your minerals exist in nature. Now effect of depletion is mining has resulted in more effort to drill and search. So definitely drilling hum zameen ke andar karte hain, uski wajah se bahut se accident, landslide,
जो के और लार्ज पोल्यूशंस ड्यू टू द डिस्पोजल ऑफ दिस माइनिंग आफ्टर द यूज दैट इज वेरी हार्मफुल। जैसे कि हम देखते हैं कि कोल बर्निंग में हम इलेक्ट्रिसिटी पैदा करते हैं लेकिन उससे राख निकलती है और राख को डंपिंग का बहुत बड़ा इशू है और हमारे वैल्यूएबल एग्रीकल्चर लैंड जो है उसको मिनिमाइज हो रहा है, इसका डबल इम्पेक्ट हो रहा है हमारे इन्वायरमेंट पर। एंड द इन्वायरमेंट इज बींग अब्यूज्ड एंड दिस डिप्लेशन ऑफ रिसोर्सेज शो मल्टीप्लाइंग इफेक्ट्स सिचुएशन बिकम वेरी वर्स्ट एंड इट इज अफेक्टिंग द डेवलपमेंट प्रोसेस। इसी तरह ऑनशोर माइनिंग प्रोसेस बैडली अफेक्ट मैरीन लाइफ, यानी हम समुद्र से भी मानिया निकालते हैं और उसकी वजह से हमारे जो समुद्री जो मादनियात हैं वो भी डिप्लेट हो रहे हैं और जो मैरीन लाइफ है जो पानी के अंदर की लाइफ है वो भी इफ़ेक्ट होती है, फिश कल्चर है और दूसरे अनदर एनिमल्स दे आर अफेक्टिंग। अब इसको बचाने के लिए हमको स्ट्रॉन्ग ग्लोबल एंड लोकल लेजिस्लेशन आर रिक्वायर्ड टू रिजॉल्व द ट्रेंड। गवर्नमेंट नीड टू शो मोर स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल विल टू प्रिजर्व अवर रिसोर्सेज। तो बहुत ज़्यादा मादनियात और माइनिंग करने के बजाय हम उसको रिस्ट्रिक्ट करें, गवर्नमेंट उसके उसूल बनाए, उसके जवाबित बनाए और उस पर इस पर अमल किया जाए, तो डेट इज़ टू बी डन टू अवॉइड द डिप्लेशन ऑफ आवर मिनरल्स। यूज ऑफ सिंथेटिक बिल्डिंग मटेरियल्स कैन रिड्यूस द लोड ऑन नेचुरल रिसोर्सेज। जैसे कि बाय प्रोडक्ट मटेरियल है कि हमने एक मटेरियल यूज़ किया और उससे जो प्रोडक्ट निकला उसको हम वापस से यूज़ कर सकते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, बाय प्रोडक्ट मटेरियल। जैसे कि आप देखें कोल को हम बंद करते हैं उससे इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है और उससे राख निकलती है और राख को हम वापस बिल्डिंग इंडस्ट्री में कंक्रीट में या सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, राख जो है बाय प्रोडक्ट मटेरियल है और उससे हम दूसरा प्रोडक्ट बनाते हैं। तो ऐसा अगर हम प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं इसका ऑलरेडी इकोलॉजिकल फुटप्रिंट या कार्बन फुटप्रिंट हो चुका है तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, बाय प्रोडक्ट मटेरियल। इसी तरह स्लैग जो है स्टील इंडस्ट्री में जब स्टील मैन्युफैक्चरिंग होता है उस टाइम में जो उसकी मट्टी है उसको हम क्या बोलते हैं, या क्लिंकर है उसको हम क्या बोलते हैं, स्लैग बोलते हैं और वो स्लैग को भी हम बिल्डिंग इंडस्ट्री में या सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ करते हैं, उसको स्लैग सीमेंट बोलते हैं। इसी तरह न्यू टेक्नोलॉजी एट थर्मल पावर प्लांट, इग्निशन इंजन्स, मेटलर्जी इंडस्ट्री एट्सेट्रा, यानी ऐसे हम टेक्निक और टेक्नोलॉजी पैदा करें जिसमें कम से कम रिसोर्सेज लगे और ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी हमको मिले, तो ये जो है हम मिनरल डिप्लेशन को हम रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं या अवॉइड कर सकते हैं। इसी तरह हमारे जो फॉरेस्ट हैं, फॉरेस्ट रिसोर्सेस यानी हम प्लांट्स को और ट्रीज को कट कर रहे हैं, डीफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, तो इसकी वजह से भी आपका जो वुड है जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है और बिल्डिंग मटेरियल भी है उसका भी डिप्लेशन हो रहा है। तो इसके लिए हम ट्री प्लांटेशन के ड्राइव रखते हैं और अवेयरनेस पैदा करते हैं, है ना। तो डीप प्रोफॉरेस्टेशन, फॉरेस्ट आर द मोस्ट इम्पोर्टेंट रिसोर्स ऑफ आवर ग्लोब। फॉरेस्ट आर अवेलेबल थ्रू आउट द ग्लोब, लोकली वी कैन सी अवर इन अतराफ ऑफ योर डिस्ट्रिक्ट मालेगांव ऑल्सो, इन धुले ऑल्सो मैनी फॉरेस्ट आर देयर। And the usefulness of forests is spread the commercial exploitation of forests in timber and other products. तो timber जो है लकड़ियाँ हम इस्तेमाल करते हैं और दूसरी चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं और उसके निकलने से या deforestation से हम हमारा ecological unbalance होता है और soil erosion वगैरह भी होता है। तो uses हम लोग ने देखा है, fuel wood के लिए use होता है, फोडर के लिए यूज़ होता है यानी एनिमल्स उसको ईट करते हैं, फेंसिंग के लिए यूज़ होता है,
ये सब पर्पस हमको हम लोग ने देखा पहले। इसी तरह अगर वेजिटेशन कवर अच्छा है, ट्रीज अगर ज़्यादा है आपके यहाँ पर, तो सोइल इरोजन भी नहीं होता है। इसी तरह अगर हम इसके बैड इफेक्ट देखेंगे तो मेनी बैड इफेक्ट्स आर दो एयर ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन ऑफ योर। तो आप देखेंगे कि डिफॉरेस्टेशन मीन्स हमारे जो ट्रीज हैं, इतने ये ट्रीज वी आर कटिंग इट डाउन एंड सी द दीज फॉलिंग ऑफ द ट्रीज एंड वी आर यूजिंग फॉर आवर पर्पजेस। तो दिस विल कॉजेस सोइल इरोजन ऑल्सो। तो डिफॉरेस्टेशन इज द क्लियरेंस ऑफ फॉरेस्ट बाय कटिंग डाउन और बर्निंग ऑफ फॉरेस्ट। तो बर्निंग ऑफ फॉरेस्ट इज ऑल्सो naturally somewhere it is occurring in drought or dry regions. It is the reckless demolition of plant and trees. It is the cutting down of forests for commercial use without planning a new in life thereof. yani hum cutting karte jate hain, deforestation karte jate hain, aur hum without planning so that will affect the our depletion of the one of the major resource wood. The causes of deforestation: increasing demand for fuel wood by growing population in India. तो हम लोग हमारे आप देखेंगे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से भी साइजिंग वगैरह या बॉयलर्स वगैरह है उसके अंदर हम लोग वुड यूज़ करते हैं हमारे डिफॉरेस्टेशन की वजह से। तो ये कॉज है। तो आप देखेंगे साइजिंग में भी जब बॉयलर्स है उसके अंदर भी बर्निंग के लिए हम यूज़ करते हैं अनदर देन अदर मटेरियल्स। तो दैट इज़ ऑल रिक्वायरमेंट एंड दैट नीड ऑफ ह्यूमन बीइंग एंड ह्यूमन बीइंग विदाउट अंडरस्टैंडिंग दे आर कटिंग द ट्रीज एंड यूजिंग फॉर देयर पर्पस। रॉ मटेरियल्स फॉर इंडस्ट्री यूज, फर्नीचर बनाने के लिए रेवलेट स्लीपर्स पहले इसी से बनाए जाते थे, प्लाईवुड जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री फर्नीचर मेकिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, मेज बॉक्स है, पेपर इंडस्ट्री में भी वुड यूज़ होता है। तो हम इसके लिए प्रॉपर अगर प्लांटेशन करें और इस्तेमाल करें तो इसका कोई हार्मफुल इफेक्ट नहीं है, लेकिन विदाउट प्लानिंग अगर हम करते हैं तो हम कटिंग करते हैं तो हम ये रिसोर्सेज कम कर रहे हैं। अगर हम एक एरिए में अगर डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं तो इस उसके बनिस्बत दूसरे एरिया में हम प्लांटेशन करें ताकि हमारा आगे आगे के लिए वो फॉरेस्ट रेडी रहे। तो अगर हम इस तरह मेंटेन करते हैं तो डेट विल हेल्प अस। तो ये कॉजेस हैं। और ग्रोइंग फूड नीड्स यानी कि डे टू डे लाइफ हमारे क्या बोलते हैं कि रिक्वायरमेंट बढ़ रहा है, फूड का पॉपुलेशन बढ़ रहा है, उसकी वजह से भी हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, प्लांट्स को और ट्रीज को कटिंग कर रहे हैं और वी आर नॉट एबल टू प्रोवाइड द डिमांड्स और ओवरकम द डिमांड्स एज रिक्वायर्ड्स। देन वी सी द इफेक्ट ऑफ डिफॉरेस्टेशन। सबसे पहला इफेक्ट सोइल इरोजन है। सोइल इरोजन में भी हम लोग ने पढ़ा, डिप्लेशन ऑफ सोइल हम लोग ने उसमें भी देखा कि अगर वेजिटेशन कवर या अगर प्लांट आपके कम है, एटलीस्ट आपके लैंड में 1/3 एरिया प्लांटेशन होना चाहिए। तो ऐसे टाइप में अगर प्लांटेशन नहीं है तो आपका जो सोइल है वो इरोड होता है रेनफॉल से या हवा से उड़ के इधर से उधर चला जाता है। तो जो अपना हमारा टॉप लेयर है जिस पे हमारे क्रॉप प्रोडक्शन होते हैं, प्लांट ग्रो होते हैं, वो इरोड होता है और उससे हमारा ये यानी वैल्यूएबल जो सोइल है इट विल बी transfer to another place. तो हम देखेंगे कि ये सब जो causes है of also the impact of forest depletion. Because deforestation is so extensive, it has made several significant impact on the environment, including rise in percentage of carbon dioxide. ये बहुत बड़ा issue है एंड डेट विल
अफेक्ट द इकोलॉजिकल साइकिल, चेंजिंग इन द वाटर साइकिल, यानी जो रेनफॉल टाइम पर होना चाहिए वो नहीं होती है डिफॉरेस्टेशन की वजह से, और कार्बन डाइऑक्साइड जो उसकी फुटप्रिंट है इट इज़ वेरी इंक्रीजिंग, और इसकी वजह से हमारा ओजोन लेयर डिप्लेशन होता है, और इट इज़ ऑल्सो हार्मफुल फॉर द ह्यूमन बींग, ह्यूमन बींग के लिए ऑक्सीजन चाहिए और कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स के लिए चाहिए, और अगर हम प्लांट्स ही कट कर देंगे तो इट इज़ नॉट अवेलेबल, है ना। तो अगर हम प्लांट को कट कर रहे हैं यानी कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करने के लिए हमारे पास प्लांट नहीं है एंड दे विल अफेक्ट, तो दैट्स व्हाई, तो इट इज़ वेरी गुड दैट वी कैन प्लांट अ ट्री रदर देन वी विल कट द ट्री, और उसका इस्तेमाल अगर हम कम कर दें, रिड्यूस कम कर दें, तो दैट विल हेल्प। तो डिफॉरेस्टेशन इज ऑफन रिलेटेड एज बिग कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग यानी टेम्परेचर का जो बढ़ना है, जो टेम्परेचर गर्मियों में रहना चाहिए उससे 0.6 या 1% बढ़ गया, तो इट इज इट्स इम्पैक्ट इज वेरी लार्ज, इट्स इम्पैक्ट इज वेरी लार्ज। द रिडक्शन ऑफ फॉरेस्ट कंट्रीब्यूट्स टू अबाउट 12% ऑन एंथ्रोपोजेनिक कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन। डिफॉरेस्टेशन ऑल्सो कॉजेज सॉइल इरोजन। द रिमूवल ऑफ ट्रीज कॉजेज हायर रेट्स ऑफ इरोजन, इंक्रीजिंग रिस्क ऑफ लैंड स्लाइड। अक्सर हम लोग देखते हैं माउंटेन रीजन पर लैंड स्लाइड होते हैं, लेकिन अगर आप वेजिटेशन कवर है वहाँ जड़ें अगर आपके सॉइल को पकड़ी हुई है तो ये सब रिस्क आपके मिनिमाइज हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, हम इससे डिफॉरेस्टेशन से हम इसको भी अवॉइड कर सकते हैं। डिफॉरेस्टेशन कॉजेज डिक्रीज इन बायोडाइवर्सिटी। इट इज एस्टिमेटेड दैट 80% ऑफ वर्ल्ड नॉन बायोडाइवर्सिटी लिव्स इन द रेन फॉरेस्ट, एंड द डिस्ट्रक्शन ऑफ दिस रेन फॉरेस्ट इज एक्सीलरेटिंग एक्सटिंक्ट एट एन अलार्मिंग रेट थ्रू आउट द ग्लोब। नाउ हाउ वी विल कंट्रोल द डिफॉरेस्टेशन। एफर्ट्स टू कंट्रोल द डिफॉरेस्टेशन मस्ट बी टेकन ऑन अ लोकल एंड ग्लोबल स्केल लेवल, बोथ लेवल पर हमको करना चाहिए। यूनाइटेड नेशंस एंड द वर्ल्ड बैंक हैव स्टार्टेड रिड्यूसिंग emissions from deforestation and forest degradation, that is REDD program, that works especially with developing countries to use subsidies or other incentives to encourage and educate the citizen to use the forest in a more sustainable way. Reforestation yani ke जहाँ से हमने डिफॉरेस्टेशन कर लिया है वहाँ पर वापस से हम ट्रीज को प्लांट करें, दैट इज कॉल्ड एज रिफॉरेस्टेशन, अगर से प्लांटिंग करना, और इसकी वजह से वापस से हम इकोलॉजिकल साइकिल और कार्बन फुटप्रिंट को कम कर सकते हैं कि हम फॉरेस्टेशन वापस से करें, रिफॉरेस्टेशन करें। तो इन ऑल द कंट्रीज दिस वर्क इज गोइंग ऑन टू रिपेयर एंड डैमेज that already done by deforestation, enacting special legislation to protect the forest land and vegetation cover is also in progress, imposing environmental clearance mandatory for green industry or irrigation project. तो इस तरह हम हमारे bylaws और legal acts के अंदर changing करके we can do that, और हम इस पर restriction कर सकते हैं और डिफॉरेस्टेशन को अवॉइड कर सकते हैं। और अगर हम कहीं पर प्लांट डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं तो उसके सेम दूसरी ज़मीन पर हम फॉरेस्टेशन करें ताकि आगे के वक्त के लिए इन फ्यूचर वी कैन यूज एज इट एज ए एनर्जी रिसोर्सेज एंड ऑल्सो वी कैन मैनेज द इकोलॉजिकल एंड कार्बन साइकिल और रिड्यूस द कार्बन फुटप्रिंट ऑफ अवर system. So we'll stop here, and in this lecture we will see the renewable, non-renewable cyclic resources of your natural resources system, and we'll study and
I have made the Google Classroom. The student, those who are not able to join, they can join, follow, click on the link, and the code is also given to you on your WhatsApp group. So please join and get benefited. All the lecture material will be delivered there. Thank you for joining. We'll stop here.